So mathematically, how will we represent current? Current, as we have discussed, is the rate of flow of charge. So current is equal to charge per unit time. Symbolically, we will represent current by the letter I, charge by Q, and time by T. So we have got the formula for current. I is equal to Q by T. The SI unit of current is ampere, represented by the letter A. चार्ज का यूनिट क्या था? कूलम, राइट? टाइम का सेकंड और करंट का क्या हो गया हमारा? एम्पेयर. देर आर अदर यूनिट्स ऑल्सो लाइक मिली एम्पेयर. वन मिली एम्पेयर इज इक्वल टू 10^-3 एम्पेयर. वन माइक्रो एम्पेयर इज इक्वल टू 10^-6 एम्पेयर, राइट? नाउ लेट्स सी हाउ वी विल डिफाइन वन एम्पेयर. Current is said to be 1 ampere when 1 coulomb of charge flows through a conductor in 1 second. So that means 1 ampere is 1 coulomb per second, right? How we will measure current? Device called ammeter. Ammeter measures current, right? So far we have studied what is charge, what is current, and what causes current to flow. Let us start another very important topic, that is potential difference. And once this topic will clear, you will understand that what basically is causing the movement of charge through a conductor, right? Let us take example of water. Suppose I have 2 beakers with me and both the beakers are connected with each other with the help of a tube. Let this be beaker A, let this be beaker B. And both the beakers are filled with water. Right? And the level of the water in both the beakers is also same. What will you observe? Nothing. There will be no movement of water in from either of the beaker. What if I increase the height of water in beaker A? What is going to happen now? The moment the water level increases in beaker A, instantaneously it starts moving towards beaker B. Why it is happening? It is happening because of difference in the height. Since there is difference in height of water in both the beakers, so water from beaker A will move towards beaker B because of difference in height. This was the example of water. Let me take another example. Let us take example of wind. You all have studied in geography, right? What causes winds to blow? You all know that wind always blows from a region of
लो प्रेशर टुवर्ड्स अ रीजन ऑफ हाई प्रेशर सॉरी फ्रॉम अ रीजन ऑफ हाई प्रेशर टुवर्ड्स द रीजन ऑफ लो प्रेशर यस और नो विंड ऑलवेज ब्लोज फ्रॉम अ रीजन ऑफ हाई प्रेशर टुवर्ड्स अ रीजन ऑफ लो प्रेशर एंड दिस प्रेशर डिफरेंस इज क्रिएटेड ड्यू टू अनइवन हीटिंग ऑफ लैंड एंड वाटर बॉडीज राइट ड्यू टू द डिफरेंस अनइवन हीटिंग ऑफ दिस लैंड एंड वाटर बॉडीज डिफरेंस इन प्रेशर इज क्रिएटेड विच कॉजेज विंड्स टू ब्लो सो हेयर द डिफरेंस इन प्रेशर इज द कॉज ऑफ विंड राइट इफ यू टॉक अबाउट हीट सपोज आई हैव टू बॉडीज है ना Both are at different temperatures. This one is at T1, this one is at T2. Suppose T1 is greater than T2 and both the bodies are in contact with each other. So by conduction, the heat will flow from the body at higher temperature towards the body at lower temperature. So here, the difference in temperature causes the transfer of heat. So in all these three cases, we have seen The difference in height, difference in pressure, difference in temperature is the basic cause of movement. Right? Similarly, this potential difference, which we are going to study now, is the cause of current. Current will only flow through a conductor when potential difference is applied across it. जब भी कोई बॉडी इक्विलिब्रियम में आ जाती है जब वाटर लेवल दोनों में सेम हो गया तो वाटर की मूवमेंट नहीं होगी राइट क्योंकि डिफरेंस क्रिएट हुआ इसलिए वाटर की मूवमेंट हो रही है उसी तरह से पोटेंशियल का जब हम डिफरेंस क्रिएट करेंगे एक सर्किट में कंडक्टर के अक्रॉस तो करंट का फ्लो होगा और वो पोटेंशियल का डिफरेंस बनाएगा कौन क्रिएट कौन करेगा दैट इज क्रिएटेड बाय अ सेल और अ बैटरी राइट सपोज ये मेरा कंडक्टर था राइट इस कंडक्टर को मैं एक बैटरी के अक्रॉस कनेक्ट कर दूंगा राइट जैसे मैं की ऑन करूंगा व्हाट इज गोइंग टू हैपन इलेक्ट्रॉन्स विल स्टार्ट मूविंग फ्रॉम नेगेटिव टर्मिनल टुवर्ड्स द पॉजिटिव टर्मिनल ऑफ द बैटरी राइट एंड करंट विल फ्लो वन थिंग आई वुड लाइक टू डिस्कस ओवर हेयर इज कि हमने बात करी सपोज ये मेरी एक वायर है और मेरे इलेक्ट्रॉन्स सपोज बी से ए की तरफ फ्लो हो रहे हैं तो मेरा करंट बी से ए की तरफ फ्लो होगा नहीं ऐसा नहीं करंट ऑलवेज फ्लोज इन द डायरेक्शन अपोजिट टू द फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स सो अगर इलेक्ट्रॉन्स बी से ए की तरफ फ्लो हो रहे हैं तो करंट ए से बी की तरफ फ्लो होगा नाउ क्वेश्चन अराइजेस व्हाई कोई कारण होगा इसका देर मस्ट बी सम रीजन देर इज नो सच रीजन बिहाइंड इट द रीजन बेसिक इज दैट कि जो इलेक्ट्रॉन्स की डिस्कवरी हुई ये चीज डिस्कवर बाद में हुई करंट की डिस्कवरी से पहले कि करंट पहले डिस्कवर हो गया बाद में ये चीज डिस्कवर हुई कि इलेक्ट्रॉन्स नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ ड्रिफ्ट करते हैं पहले हमेशा हम यही मान के चलते थे कि करंट पॉजिटिव टर्मिनल से नेगेटिव टर्मिनल की तरफ जाता है तो एज अ कन्वेंशन हम इसलिए वर्ड यूज करते हैं कन्वेंशनल करंट ऐसा माना गया है राइट एज अ कन्वेंशन ये हमने माना है कि करंट हमेशा पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ जाता है अपोजिट टू द फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ऑल्दो द कॉज ऑफ फ्लो ऑफ करंट इज द फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ये बात हमें अच्छी तरह समझनी है अब मैं पोटेंशियल डिफरेंस की बात कर रहा था आपसे जैसे ही मैंने सर्किट में सेल या बैटरी लगाई तो what this battery is going to do? We have studied in 9th standard that energy can neither be created nor be destroyed, right? So now we are talking about electricity. It is also a form of energy. How we are creating this energy now? We cannot create any source of energy. So basically, what is happening is this cell or a battery has chemical inside it. So it possesses chemical energy. This chemical energy is continuously being dissipated. इन द फॉर्म ऑफ इलेक्ट्रिकल एनर्जी हम अपने मोबाइल यूज करते हैं लैपटॉप यूज करते हैं जितने टाइम तक हमारी बैटरी चार्ज रहती है उतने टाइम तक हमारा लैपटॉप हमारा गैजेट काम करता है राइट
द मोमेंट उसकी सारी एनर्जी खत्म हो जाती है, हमारा गैजेट काम करना बंद कर देता है। दैट मीन्स जितनी इलेक्ट्रिक एनर्जी उसमें स्टोर हुई थी वो हमने सारी यूज कर ली, सॉरी जितनी केमिकल एनर्जी उसमें स्टोर हुई थी वो हमने सारी यूज कर ली इलेक्ट्रिकल एनर्जी के फॉर्म में, देन अगेन वी हैव टू रिचार्ज इट। सो दिस केमिकल एनर्जी इज द बेसिक, बेसिकली इट इज बींग कन्वर्टेड टू इलेक्ट्रिकल एनर्जी। जो इलेक्ट्रॉन्स ड्रिफ्ट हो रहे हैं ये अपने आप तो जाएंगे नहीं, अपने आप तो यूनिट डायरेक्शनली फ्लो करेंगे नहीं, वी हैव टू डू सम वर्क ऑन देम, राइट। दिस मूवमेंट और डिस्प्लेसमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कब होगा, जब उस पर फोर्स लगाई जाएगी। सो दिस बैटरी इज बेसिकली डूइंग वर्क ऑन चार्ज, इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर वो काम करती है, वर्क करती है, एंड दिस वर्क डन बाय द बैटरी टू मूव द चार्ज टू डिस्प्लेस इट फ्रॉम वन पॉइंट टू अनदर इज योर पोटेंशियल डिफरेंस। सो इफ यू आर टॉकिंग अबाउट पोटेंशियल डिफरेंस, सो हाउ वी विल डिफाइन इट, पोटेंशियल डिफरेंस इट कैन बी डिफाइंड एज द वर्क डन टू मूव अ चार्ज फ्रॉम वन पॉइंट टू अनदर, राइट, इन अ सर्किट और अ कंडक्टर। मैथमेटिकली हाउ वी विल रिप्रेजेंट इट, पोटेंशियल डिफरेंस is equal to work done upon charge. Symbolically we will represent potential difference by the symbol V, work done by W and charge by Q. So we have got our formula V is equal to W by Q. जैसे हम करंट को एम्पेयर में मेजर करते थे उसका ऐसा यूनिट एम्पेयर था, उसी तरह से ऐसा यूनिट ऑफ पोटेंशियल डिफरेंस is volt, represented by symbol V. Now let's see how we will define 1 volt. Potential difference between two ends, between two ends of a conductor is said to be 1 volt when 1 joule of work is done to move 1 coulomb of charge across the two ends, right? 1 volt potential difference कब होगा, जब 1 जूल वर्क करना पड़ेगा बैटरी या सेल को एक खाली 1 कूलम ऑफ चार्ज को भेजने में अक्रॉस द टू एंड्स ऑफ द कंडक्टर। सो 1 volt इज 1 जूल पर सेकेंड, राइट। करंट को हम किस डिवाइस से मेजर कर रहे थे, एमीटर से। इसी तरह से हम पोटेंशियल डिफरेंस को किससे मेजर करेंगे, वोल्टमीटर। वोल्टमीटर इज अ डिवाइस विच मेजर्स पोटेंशियल डिफरेंस। वोल्टमीटर इसको मेजर करता है, बनाता कौन है, पोटेंशियल डिफरेंस मेंटेन कौन करता है, दैट इज मेंटेन्ड बाय अ सेल और अ बैटरी। सेल और अ बैटरी वो डिवाइस है विच मेंटेन्स पोटेंशियल डिफरेंस। सो फार वी हैव स्टडीड व्हाट इज करंट एंड व्हाट इज पोटेंशियल डिफरेंस। इन अवर नेक्स्ट क्लास वी आर गोइंग टू सी हाउ दिस पोटेंशियल डिफरेंस एंड करंट आर रिलेटेड टू ईच अदर, दैट इज वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद ओम्स Law. Thank you.